वेलकम बैक। आज की इस वीडियो में हम 9th क्लास इंग्लिश बिहाइव बुक से पोएम नंबर 6 जिसका टाइटल है नो मैन आर फॉरेन और जिसे जेम्स किरकप ने कंपोज किया है, इसकी बहुत सुंदर वे में हिंदी समरी की स्टडी करेंगे। स्टूडेंट्स, एज यू नो दैट इस पोएम में 5 स्टैंजाज हैं। हर स्टैंजा में ओनली 4 लाइन्स हैं। सो इस पोएम में टोटल 20 लाइन्स हैं, जिसमें कवि हमसे कहता है कि बाहरी रंग, बॉडी पर्सनैलिटी, रिलीजन और एरियाज के आधार पर मनुष्य को नहीं देखना चाहिए। समस्त संसार के पीपल सेम है, सभी का बर्थ होता है, डेवलपमेंट होता है और सभी की लास्ट में डेथ भी निश्चित है। फिजिकली पार्ट हम सभी में इक्वल है, सो हमें आपस में लड़ना झगड़ना नहीं चाहिए। और क्या कहता है, तो स्टूडेंट स्टैंजा वाइज चलते हैं इसकी हिंदी समरी की ओर। फर्स्ट स्टैंजा इज दैट remember no men are strange, no country foreign, beneath all uniform a single body breathes like ours, the land our brothers walk upon is earth like this in which we all shall lie. Remember means याद रखो, strange अजनबी, countries देश, foreign विदेश, बिनेंथ नीचे, यूनिफॉर्म ड्रेस या वर्दी, ब्रीथ सांस लेना, अर्थ पृथ्वी, लाइज लेटना। अर्थात पोएट सेज दैट याद रखो कोई व्यक्ति अजनबी नहीं है, न कोई देश विदेशी है, सभी एक ही यूनिफॉर्म में है जो मानव कहलाती है। हम सभी का एक जीवित शरीर है। इस पृथ्वी पर जो भी जीते रहते हैं, चलते हैं, वे सभी एक हैं, सभी भाई भाई हैं। एक दिन सभी इस पृथ्वी पर लेट जाएंगे, अर्थात मरकर इस मिट्टी में ही मिल जाएंगे। स्टैंजा नंबर 2, They too aware of sun and air and water are fed by peaceful harvest, by wars long winter starve. Their hands are ours and in their lines we read a labor not different from our own. Sun सूर्य, एयर हवा, पीसफुल शांतिपूर्वक, हार्वेस्ट फसलें, वॉर्स युद्ध, स्टार्व भूखे मरना, लाइन्स पंक्ति में, लेबर मजदूर या मेहनत, डिफरेंट अलग है। अर्थात वे लोग जो दूसरे देशों में रहते हैं, गॉड ने उन्हें भी हमारी तरह सन, एयर और वाटर दिया है। उन्हें भी शांति से जीवन बिताने के लिए फसलें दी हैं। युद्ध के दौरान ठंडी रातों में वहाँ के लोग व सैनिक भी भूखे रहते हैं। दूसरे देशों के लोगों के हाथ भी हमारे देशवासियों की तरह ही सेम है और हम उनके हाथों में भी रेखाएं पढ़ सकते हैं। उनकी लोगों की मेहनत मजदूरी भी हमसे अलग नहीं है, अतः वे सभी हमारे अपने हैं। थर्ड स्टैंजा इज दैट रिमेंबर दे हैव आइज लाइक आवर्स दैट वॉक और स्लीप एंड स्ट्रेंथ that can be won by love. In every land is common life that all can recognize and understand. Eyes आँखें, walk जागना, strength शक्ति, won जीतना, common life साधारण जीवन, recognize पहचानना, understand means समझना। अर्थात poet says that याद रखो कि गॉड ने विदेशी लोगों को भी हमारी तरह आंखें दी हैं। वे भी अपनी दोनों आंखों से जागते हैं, सोते हैं, वे देखते हैं और उनमें भी
प्यार से जीतने की शक्ति है। चाहे दुनिया के किसी भी भाग में वे रहते हों, वे सभी एक दूसरे को जानने व समझने की शक्ति रखते हैं। स्टैंजा नंबर 4। लेट अस रिमेंबर व्हेनेवर वी आर टोल्ड टू हेट आवर ब्रदर्स, इट इज ourselves that we shall despise, betray, condemn. Remember we who take arms against each other. Whenever जब कभी, ब्रोदर्स भाई, ourselves हम सभी, डिस्पोजेस कब्जा करना, बिट्रे धोखा देना, कॉन्डेमन बुराई करना, अगेंस्ट खिलाफ। अर्थात हमें याद रखना चाहिए कि यदि कोई व्यक्ति हमें हमारे भाइयों से नफरत करने की, कब्जा करने की, धोखा देने की या बुराई की बात करता है तो वह हमारा ही अहित कर सकता है। यदि हम उसके कहने में आकर अपने पड़ोसी लोगों से धोखा, नफरत या घृणा करते हैं तो याद रखो कि एक दिन वह हमारे खिलाफ भी दूसरे लोगों को भड़का सकता है। लास्ट स्टैंजा इज दैट इट इज द ह्यूमन अर्थ दैट वी डिफाइल आवर हेल्स ऑफ फायर एंड डस्ट, outrage the innocence of fear that is everywhere our own. Remember, no men are foreign and no country is strange. Human मनुष्य, हेल्स ऑफ फायर नफरत की आग, डस्ट धूल, इनोसेंस निर्दोष, एवरीवेयर प्रत्येक जगह, कंट्रीज देश, स्ट्रेंज अजनबी। अर्थात हियर द पोएट सेज दैट जिस पृथ्वी पर हम मानव रहते हैं हम उसे ही डिफाइल पोल्यूट कर सकते हैं। हमारी इस हेल्स ऑफ फायर नफरत की आग और धूल से वह निर्दोष हवा भी दूषित हो जाती है जो प्रत्येक जगह हमें जीवनदायिनी वायु देती है। इसलिए लड़ाई झगड़ा, नफरत ये सब बंद करो और याद रखो कि कोई मानव विदेशी नहीं है और न कोई देश अजनबी है, सभी मानव जाति भाई भाई है। सो स्टूडेंट्स, आई होप दैट यू वुड अंडरस्टैंड इट वेरी वेल। सो आई रिक्वेस्ट यू कि अभी तक भी अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और मिलते हैं अगली वीडियो में इसी के साथ। थैंक यू फॉर वॉच इट।